শনিবার পয়লা ফেব্রুয়ারি অষ্টমবারের জন্য সংসদে বাজেট পেশ করলেন কেন্দ্রীয় অর্থমন্ত্রী নির্মলা সীতারামন এরপর ভারতের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী প্রেস কনফারেন্স করেন তিনি বলেন এই প্রথমবার ই শ্রম পোর্টালে রাস্তার দোকান এবং অনলাইন প্ল্যাটফর্মে কাজ করা গিগ শ্রমিকদের নাম নথিভুক্ত করার মাধ্যমে তাদের বিভিন্ন সুযোগ সুবিধা দেওয়া হবে দেশকে এসসি এসটি আর মহিলা जो नए उद्यमी बनना चाहते हैं उनको दो करोड़ रुपए तक के लोन की योजना भी लाई गई है और वो भी बिना गारंटी इस बजट में न्यू एज इकोनॉमी को ध्यान में रखते हुए गिग वर्कर्स के लिए बहुत बड़ी घोषणा की गई है पहली बार गिग वर्कर्स का ई श्रम पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन किया जाएगा इसके बाद इन साथियों को स्वास्थ्य सेवा और दूसरी सोशल सिक्योरिटी स्कीम का लाभ मिलेगा ये डिग्निटी ऑफ लेबर इसके प्रति श्रम एवं जयते के प्रति सरकार के कमिटमेंट को दर्शाता है एक ही संग भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बोले बजट देश के नागरिक के देश के विकास के अंशीदार बजट बजेट आमतौर पर बजट का फोकस इस बात पर रहता है कि सरकार का खजाना कैसे भरेगा लेकिन ये बजट उससे बिल्कुल उल्टा है लेकिन ये बजट देश के नागरिकों की जेब कैसे भरेगी देश के नागरिकों की बचत कैसे बढ़ेगी और देश के नागरिक विकास के भागीदार कैसे बनेंगे ये बजट इसकी एक बहुत मजबूत नींव रखता है इच्छा भारत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आरोप बोलें ये बजट लक्ष्य एकटाई भारतीय प्रोडक्ट विश्व बाजार के चमके देवे इस बजट में मैन्युफैक्चरिंग पर 360 डिग्री फोकस है ताकि एंटरप्रेनर्स को एमएसएमईज को छोटे उद्यमियों को मजबूती मिले और नई जॉब पैदा हो नेशनल मैन्युफैक्चरिंग मिशन से लेकर क्लीन टैक लेनर फुटवेयर टॉय इंडस्ट्री जैसे अनेक सेक्टर्स को বিশেষ সমর্থন দিয়া गया है लक्ष्य साफ है कि भारतीय प्रोडक्ट्स ग्लोबल मार्केट में अपनी चमक बिखेर सके বাংলা নিউজ সবার আগে সব খবর সঠিক খবর পেতে ফেসবুক পেটি ফলো করে এবং ইউটিউব চ্যানেলটি সাবস্ক্রাইব করে রাখুন আর শেয়ার করতে ভুলবেন না